झारखंड की गलियों से एक आवाज आया है, झारखंड की गलियों से एक आवाज आया है, उठाओ नौजवानों इनकलाब। सवाल बनकर फिर उठूंगा, सवाल बनकर फिर उठूंगा, जो बन पड़े तो जवाब रखना, मेरा खून बेकार ना जाए, मेरे खून का महाराज किसका है, महाराज किसका है, बंगाल किसका है, गुजरात किसका है, बिहार किसका है, तो झारखंड सबके बाप का लगा, झारखंड सबके बाप का लगा। अनूप सिंह बोले तो कि जो झारखंड में पैदा हुआ